अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अरशद महमूद मुग़ल है। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है आप सारे खुश व खुर्रम होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो बड़ी अहम है। बहुत ज़्यादा दोस्तों के मैसेज आए हुए थे कि इस पर वीडियो बनाएं, और मौसम भी शुरू हो रहा है सर्दी का। जिन बेचारों को ये छींकों की प्रॉब्लम होती है, एलर्जी टाइप, तो उनके लिए बड़ा मसला होता है। तो इसकी जो बड़ी वजह है, एक तो डस्ट एलर्जी होती है। इसके अलावा जो है ना, वो नाक के अंदर गदूद होते हैं। वो टेस्ट कराने पर बाज़ दफ़ा पता चलता है, अगर ज़्यादा फूल जाएँ तो फिर रात को नाक भी बंद हो जाता है और छींकें आती हैं, आँखों से पानी आता है, और ठंडा पानी नहीं पी सकते, ठंडा मौसम, ठंडी हवा वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो उनके लिए जो है वो मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ। 3 मेडिसिन मैं आपको बताऊँगा, तीनों जो है वो आपने लेनी है। मैं आपको तरतीब के साथ बताता हूँ। आपने ऐसा करना है, सबसे पहले जो है वो मेडिसिन आपने लेनी है लेमना माइनर। लेमना माइनर क्यू ताकत में, मदर टंचर जिसको बोलते हैं। ये 10-10 कतरे सुबह शाम लेने हैं। सुबह शाम 10-10 कतरे लेने हैं। इसके बाद जो दूसरी मेडिसिन है वो है ट्यूक्रियम। ट्यूक्रियम 30 ताकत लेनी है। मसूद की ले लें। वो लेमना माइनर जो है वो भी आप मसूद की ले लें चाहें तो। ट्यूक्रियम भी आपने सुबह शाम लेनी है। 2 कतरे सुबह लेने हैं, 2 कतरे शाम को। इसके बाद जो तीसरी मेडिसिन है उसका नाम है सलेशिया। ये आपने 200 पोटेंसी में लेनी है। ये भी आप मसूद की ले लें। ये आपने 1 हफ़्ते बाद 1 कतरा लेना है। किसी भी वक्त ले लें, सुबह ले लें, शाम को ले लें। 1 हफ़्ते बाद फिर 1 हफ़्ते बाद लेना है, ठीक है। तो ये आप मेडिसिन इस्तेमाल करें रेगुलर तरीके से। साथ आप जो परहेज़ें आप करते हैं उनसे आपने बचना है, अपने आप को बचा के रखना है। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिज़ल्ट इसका आएगा, और मेरे साथ राब्ते में रहना है, ठीक है। फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।